जो तारा तो के एहसान तुम्हारा तो के तू दरो हर का मालिक है हम उस पे परम इत्मीनान करके और हरम कहते हैं मस्जिद को। तू तेरो हरम का मालिक है हम उस पे करम इतना कर दे काबे की तरफ तेरे रुकन सही काबे की तरफ तेरे रुकन सही की तरफ काबा करो काबे की तरफ तेरे रुकन सही काबे की तरफ तेरे रुकन सही तू तेरे हरम का मालिक है तू मालिक है तू मालिक है तू तेरे हरम ही क्या सिर्फ मंदिर और मस्जिद ही क्या तू सारे जहां का मालिक है तू सारे जहां का मालिक है तू सारे जहां का मालिक है दोनों जहां नाज करता हूँ हे प्रभु जी नाम शौहरत पे नाज करता हूँ नाम दौलत पे नाज करता हूँ मेरे मौला गुनाहगार हूँ मैं बस तेरी रहमत पे नाज करता हूँ तू मालिक है तू मालिक है भैया थोड़ी आवाज दब रही है इसको क्लियर करो भाई मालिक है तो मेरे रब तू मालिक है चराग चराग बुझने लगे तो हवा पे छोड़ आया थोड़ी तवज्जो कर रहा हूं आपसे और कुछ चीज पसंद आ जाए तो ताली बजा के कम अज कम दाद दे चराग हमें भी पता चले कि आपको पसंद आ रहा है आप सुन रहे और झूठी ताली ना बजाए चराग बुझने लगे तो हवा पे छोड़ आया और तमाम मुश्किलें मुश्किल गुजा पे छोड़ आया पे घर से पढ़ के निकल आया आयतल कुर्सी और अपने घर की हिफाजत खुदा पे छोड़ आया क्यों मालिक है तेरे मौला तू मालिक है तेरे मौला तू मालिक है जनाब कलेक्टर साहब तू मालिक है तवज्जो के साथ मैं तेरे अमाल तराजू में तुले या न तुले तेरे अमाल तराजू में तुले या न तुले दागे सिया तेरे दामन से धुले या न धुले आज ही अपने गुनाहों से तू तौबा कर ले कल खुदा जाने तेरी आग खुले या ना खुले मालिक है तेरे मौला तू मालिक है तेरे मौला तू मालिक है थोड़ा माइक बहुत अच्छा है आपका ज़्यादा और सेट कर दीजिएगा माइक में गाने का मजा है बस साउंड थोड़ा बनाए गाने वाला और अच्छा माइक है थोड़ा सा इको डाल दे मेरे वाले ज्यादा नहीं थोड़ा तू मालिक है देखिए हुजूर तू मालिक है ए मेरे मौला ए मेरा प्रभु ए मेरे ईश्वर तू मालिक मालिक एक ही है किसी भी नाम से पुकारो वो है हक है ये बात देखिए हुजूर मुलाकात कीजिएगा ए मेरे मौला तू मालिक है अंधे ख्वाबों को उसूलों का तराजू दे दे अंधे ख्वाबों को उसूलों का तराजू दे दे अंधे ख्वाबों को उसूलों का तराजू
دے دے میرے مالک مجھے جذبات پہ قابو دے دے. اندھے خوابوں کو اصولوں کا ترازو دے دے میرے مالک مجھے جذبات پہ قابو دے دے. میرے مالک مجھے جذبات پہ قابو دے دے. اندھے خوابوں کو اصولوں کا ترازو دے دے. میرے مالک مجھے جذبات پہ قابو دے دے. میں سمندر بھی کسی غیر کے ہاتھوں سے نہ لوں. ایک قطرہ بھی سمندر ہے اگر تو دے دے. تو مالک میں محترمہ سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ مرادہ کیجیے گا اندھے خوابوں کو اصولوں کا ترازو دے دے. میرے مالک مجھے جذبات پہ قابو دے دے. میں سمندر بھی کسی غیر کے ہاتھوں سے نہ لوں. ایک قطرہ بھی سمندر ہے اگر تو دے دے. میرے آنگن میں لگا رکھے ہے خوش رنگ گلاب. میرے مولا تو مالک ہے. میں سجدے کروں تو خلد مل. دیکھیے صاحب میں سجدے کروں تو خلد ملے. یہ بات مجھے منظور نہیں. ایشور سے کہہ رہا ہے بندہ بڑے ناز کے ساتھ میں سجدے کروں. سجدے کرنے پہ بھکتی کرنے پہ تیری پوجا کرنے پہ تیری عبادت کرنے پہ مجھے سورگ ملے. اس کے بدلے میں سجدے کروں اور خلد ملے تو خلد ملے. یہ بات مجھے منظور نہیں. بے لوس عبادت کرتا ہوں میں بندہ ہوں مزدور نہیں. میں بندہ ہوں مزدور نہیں. اور عرض کیا ہے کیا اگر سجدے کرانا ہے جہنم سرد کر یارب. جہنم کا دوزخ دوزخ کو نرک کو سورگ میں بدل دے. تجھے اختیار ہے سب کچھ. اگر سجدے کرانا ہے جہنم سرد کر یارب. عبادت دل سے ہوتی ہے کرانے سے نہیں ہوتی. مگر تو مالک ہے مولا تو مالک ہے میرے مولا تو مالک ہے میرے مولا. میرے رب تو مالک ہے. مرادہ کیجیے. ہاں بیٹا ٹھوکر. میرے رب تو مالک ہے. جناب اشرف صاحب تو مالک ہے تو میری ناکامیوں کا داغ بھی منظر سے نکلے گا. میری ناکامیوں کا داغ بھی منظر سے نکلے گا. ارے منافق جب میرے ہارے ہوئے لشکر سے نکلے گا. واہ. اور کنویں کے پہرے داروں کو لبوں کی پیاس میں دکھلا. ارے خدا کا نام لے پانی تیری ٹھوکر سے نکلے گا. جناب کلکٹر صاحب اشرف بھائی اور میڈم محترمہ اور تمام آڈینس سے گزارش ہے کہ اس شعر کو غور سے سنیں. وہ مالک ہے. کیسے وہ مالک ہے کہ وقت کے ساتھ بدلنا بھی نہیں سیکھے ہیں. وقت کے ساتھ بدلنا بھی نہیں سیکھے ہیں اور ٹھوکرے کھا کے سنبھلنا بھی نہیں سیکھے ہیں. آدھا مصرا آپ بولو گے. وقت کے ساتھ بدلنا بھی نہیں سیکھے ہیں اور ٹھوکرے کھا کے سنبھلنا بھی نہیں سیکھے ہیں. میرے مالک میری سانسوں کی حفاظت کرنا. آمین. میرے مالک میری سانسوں کی حفاظت کرنا. میرے بچے ابھی چلنا بھی نہیں سیکھے ہیں. تو مالک ہے میرے مولا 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 تو مالک ہے.
सुभान अल्लाह बहुत अच्छा माएंगे माशाल्लाह। वाह, काबे की तरफ कर रुख ना सही तो रुख की तरफ काबा कर दे। अब शेर बुलाने की जगह खास खास तौर से कि वो यार है हर सू जलवा कर, वो एक है उसके जलवे अनेक है। वो यार है हर सू जलवा कर फिर देरो हरम की जलेगा, फिर देरो हरम की जलेगा, फिर देरो हरम की जलेगा, फिर देरो हरम। जरूरी नहीं है कि वो मंदिर में मिले, मस्जिद में मिले, गुरुद्वारे में मिले या गिरजा में मिले, ये जरूरी नहीं इन मकामों में मिले। वो तो हर जगह जलवा करे, जब उसको पुकारो वहां वहीं पर ही आ जाता है, लेकिन पुकारने वाला दिल से होना चाहिए। वो यार है हर सू जलवा कर फिर देरो हरम की कैदे के, जिसका बदल वो आ जाए, जिसका बदल वो आ जाए, फौरन ही वही सजदा कर दे, जिसका बदल वो आ जाए, जिसका बदल वो आ जाए, जिसको यार है हर सू जलवा कर, वो यार है हर सू जलवा कर, वो यार है हर सू जलवा कर, वो यार है हर सू जलवा कर। देखिए तो मेरी ये मयंक अग्रवादी साहब का ये अशार पढ़ रहा हूं आपके सामने, और ये हमारे अशरफ साहब के दिल में जो हमने हमारे मुल्क के लिए मोहब्बत देखी यकीनन काबिल तारीफ है, और ये हम भी हमारे दिल में मोहब्बत रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और ये हिंदुस्तान की मोहब्बत हमारे दिल में मरने तक रहेगी और साथ जाएगी, क्योंकि वतन की मोहब्बत भी एक इबादत है, ईमान है, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। तो देखिए मैं हुजूर क्या मेरी तकदीर के कातिब दुनिया भर में कमालियां हमारे प्रोग्राम हुए हैं पूरी बहुत सारी 80 फिल्में कम से कम हमारे आपकी दुआ से, और दुनिया हर जगह गए बाखुदा, क्या पूरी दुनिया के मुल्कों में गए, बड़े बड़े ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, यूरोप, गल्फ, अब अरब ममालिक में, लेकिन अल्लाह जानता है जो सुकून हिंदुस्तान की धरती पे मिलता है ना वो और कहीं नहीं है, और जो आजादी यहाँ पर है हर इंसान। वाह, हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान। देखिए वो यार है हर सू जलवा कर, तो हम ये दुआ करते हैं ईश्वर ये हमारी इच्छा कबूल करे कि मेरी तकदीर के कातिब मेरी पहचान लिख देना अशरफ साहब, मेरी तकदीर के कातिब मेरी पहचान लिख देना, मेरे तन के हर एक हिस्से पे हिंदुस्तान लिख देना, मेरी मेरी तकदीर के कातिब मेरी पहचान लिख देना, मेरे तन के हर एक हिस्से पे हिंदुस्तान लिख देना, मुझे मंदिर भी प्यारा है, मुझे मस्जिद भी प्यारी है, कहीं भगवान लिख देना, कहीं रहमान लिख देना, क्योंकि वो यार है हर सू जलवा कर, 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 वो यार, वो यार है हर सू, वो यार है हर सू जलवा कर। आदुर मैडम अशरफ साहब ये बात देखने की है कि आज लोग मंदिर और मस्जिद के पीछे इन्हीं झगड़ों में पड़े हुए हैं। अब ईमानदारी से एक बात बताइए मुझे आप कि मंदिर और मस्जिद काहे का बनता है? ईंट पत्थर का, कोई अल्लाह ने तो बना के ऊपर से नहीं भेजा, ईंट पत्थर का बनता है ना, चूने का, काले का, सीमेंट का, और आप इंसानों को किन्ने बनाया है? ईश्वर, ईश्वर ने बनाया ना ऊपर अल्लाह ताला ने, तो हम एक दूसरे को जान से मार रहे हैं, वो उसकी बनाई हुई चीज की कदर नहीं है, अपनी बनाई हुई चीज की कदर है। तालियां। और वो यार है अर्जुन जलवा अगर, आज ये आलम है। मेरे एक जुमले पे मेरे छोटे भाई ने मेरे पिताजी की याद दिलाई दी मुझे माशाल्लाह, मेरे वालिद कहते हैं ये, और आज ये आलम है कि राम वालों को मुसलमान से बू आती है। सुनने की बात है भैया सबकी कि राम वालों को मुसलमान से बू आती है और अहले इस्लाम को भगवान से बू आती है। हर एक किसको फुर्सत जो करे खिदमत इंसान कोई,
जबकि इंसान को इंसान से बुआ आती है। किसको फुर्सत जो करे खिदमत इंसान कोई, जैसे हमारे अशोक भाई कर रहे हैं खिदमत इंसान पूरे हालत में। आज मियां के भाई जा रहा है कलेक्टर साहब की नजर कर रहा हूँ, किसको फुर्सत जो करे खिदमत इंसान कोई, जबकि इंसान को इंसान से बुलाती है। हुजूर सारे जहाँ की कौमें कुछ काम कर रही है, वाह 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 वाह, और तुम मिट रहे हो प्यारो आपस की दुश्मनी। देखिए हुजूर अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा मुल्क बहुत इस मामले में सुधर गया है, करम है अल्लाह का। और देखिए के मुस्लिम का ये कहना है कि काबा अच्छा। भैया ने फोटोग्राफर साहब एक मेहरबानी करके थोड़ा सा साइड में हो जाए। देखिए मुस्लिम का ये कहना है कि काबा अच्छा, हिंदू का ये कहना है कि मंदिर में आ, ईसाई लिए जाते हैं सूर्य गिर जा, सिखों का ये कहना है कि गुरुद्वारा अच्छा। लेकिन इधर मंदिर उधर मस्जिद उधर गुरुद्वारा इधर गिर जा, इधर मंदिर उधर मस्जिद इधर गुरुद्वारा इधर गिर जा, इधर गिर जा उधर गिर जा, यहाँ गिर जा वहाँ गिर जा, यहाँ बिहार का जलवा लड़ा है वहाँ गिर जा, तुझे बोला है हसू जलवाद बोला है हसू जलवाद बोला है हसू जलवाद बोला है आ रहा है हसू जलवागर। जनाब अशरफ साहब वो आ रहा है हसू जलवागर, बहुत अच्छी बात पेश कर रहा हूँ तवज्जो के साथ। कहते हैं नबी के लब पे भी आया था इस वतन का नाम। अब इस्लाम के हवाले से हिंदुस्तान की अहमियत क्या, नबी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी के लब पे भी आया था इस वतन का नाम, यहाँ वफा है यही आपका इशारा था। अरे फकत मुझी को नहीं जात से अजीज मेरा मुल्क, मेरे नबी को भी हिंदुस्तान प्यारा था। नदी के लब पे भी गूंजे कहीं पे शंख कहीं पर अजान है, बाइबल है ग्रंथ साहिब है गीता का ज्ञान है, गूंजे कहीं पे शंख कहीं पर अजान है, बाइबल है ग्रंथ साहिब है गीता का ज्ञान है, दुनिया में कहीं और ये मंजर नहीं नसीब, दिखलाओ जमाने को ये हिंदुस्तान है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से बताया, आप ने फरमाया आप दुआ करते थे हिंदुस्तान की तरफ हाथ उठा के, सहाबा इकराम ने फरमाया उनके साथ रहने वालों ने कि सरकार आप हिंदुस्तान की तरफ इतना दुआ क्यों करते हैं हमेशा, तो आपने क्या फरमाया मालूम है कि इस मुल्क से मुझे मोहब्बत की खुशबू आती है। नबी के लब पे भी आया था इस वतन का नाम, अरे यहाँ वफा है यही आपका इशारा था, फकत मुझी को नहीं जात से अजीज मेरा मुल्क, मेरे नबी को भी हिंदुस्तान प्यारा था। और आज यहाँ पर ये करें सब देखिए, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, अब उनके नमाजों की बात सुनिए। मैदान करबला में यजीदियों से तन्हा जब लड़ रहे थे आप, वो लड़ रहे थे उनसे, और आप उनको कहते मैं लड़ाई झगड़ा करने नहीं आया, ना तुम्हारी हुकूमत छीनने आया, तुम बस अमन रखो एक दूसरे को मारो मत। लेकिन उन्होंने नहीं माना, लेकिन पर एक बात बता दूं आपको, जो करबला में थे वो भी मुसलमान थे, जिन्होंने शहीद किया वो भी मुसलमान थे। फिर देखिए उन्होंने कहा कि मैं और कहीं नहीं, यहां से बहुत दूर है हिंदुस्तान में चला जाऊंगा, वाह हिंद में चला जाऊंगा, ये इशारा कहा, लेकिन लड़ाई झगड़ा अच्छा नहीं, मेरे बच्चों को शहीद कर दिया तुमने, अब भी मैं तुम्हें माफ कर सकता हूँ, मुझे हिंदुस्तान जाने दो, अल्लाह हू अकबर। फिर फरमाते हैं आप देखिए, शफीर ने कहा था जाने दो हिंद मुझको, मौलाना हजरत इमाम हुसैन सरकार इमाम हुसैन ने इशारा दिया था, तो हमारे राही अजमेरी हैं एक शायर बहुत अच्छे और अलामा इकबाल साहब के मिसरे पे उन्होंने मिसरे बेचा है कि शफीर ने कहा था जाने दो हिंद मुझको, शेख की जबान पर था जिक्रे निहां हमारा, शायद इसीलिए तो इकबाल ने कहा है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। बेशक रो यार है हसू जलवागर, रो यार है हसू यार, वो यार है हसू जलवागर,
मैडम कलेक्टर साहब कहते हैं हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर फूट जाएगा, हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर फूट जाएगा अगर ये साथ हिंदू मुस्लिमों का छूट जाएगा। दुआ कीजिए कि हमने प्यार के रिश्ते रहे कायम, ये रिश्ते टूट जाएंगे तो भारत टूट जाएगा। बड़े बुजुर्गों ने मोहब्बत भाईचारे का पैगाम दिया है। मैं गुरु नानक साहब के दो मिसरे पेश कर रहा हूँ। क्या कौमी एकता बताई आपने? क्या अव्वल अल्लाह नूर पायो, अव्वल अल्लाह, अव्वल अल्लाह नूर पायो, कुदरत के सब बंदे, कुदरत के सब बंदे एक नूर से सब जग उपजा, कौन भले कौन मंदे। ओ यार है अंजू जलवागर, ओ यार है अंजू जलवागर। तो भाई साहब थोड़ा माइक ई को डाल के लॉड कर दो, मुलाजा कीजिए। आज हमारा सबका संकल्प ये होना चाहिए, गौर से सुनो भाई साहब, जैसे हम शेर पढ़ रहे हैं ना, बाखुदा वैसे दाद नहीं दे रहे आप लोग। कहते हैं कि हाथों में गीता रखेंगे, मतलब भाई हाथों में गीता रखेंगे, सीनों में कुरान रखेंगे, और बेल बढ़ाए जो आपस में वही धर्म ईमान रखेंगे। शंख बजे भाईचारे का, अमन की एक अजान रखेंगे, अरे काबा और काशी भी होगा पहले हिंदुस्तान रखेंगे। ओ यार है हंसू जलवागर, ओ यार है हंसू जलवागर, ओ यार है हंसू जलवागर, फिर जरो हर की कह दे जिस पे नजर वो हरिया।